गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, होप यू विल बी फाइन एट योर रेस्पेक्टिव प्लेसेस। हाँ, लास्ट टाइम वी वर डिस्कसिंग दिस इफेक्ट ऑफ द टेम्परेचर ऑन द लिविंग ऑर्गेनिजम्स एंड वी हैव डिवाइडेड दिस टॉपिक इनटू टू सब टॉपिक्स। What do I mean that what is the effect of the temperature on the animals and what is the effect of temperature on the plants? First, we are going to discuss, which we have discussed rather, that is how this temperature it affect the plants and we have in sorry this animals effect of temperature on animals. और इसमें हमने क्या पढ़ा, वी हैव डिस्कस्ड सम इफेक्ट्स। फर्स्ट वन वी हैव डिस्कस्ड द रिप्रोडक्शन, वी हैव डिस्कस्ड दिस बिहेवियर, वी हैव डिस्कस्ड द मेटाबॉलिज्म, मेटाबॉलिज्म। Now we are going to discuss today that is thermal tolerance, जिसका हमने जिक्र भी किया है। Thermal tolerance, what do you mean? How the different animals, how they tolerate the various extremes rather, how they tolerate the temperature fluctuations. And on that basis, we have classified the living organisms into different categories. First one, जो हमारे पास है, that is called urethermal organisms. These are those organisms which what we will see tolerate rather the extremes of the wide, जहां पर हम देखेंगे जो animals जो होते हैं they survive in the wide range of the temperature changes. Wide range of temperature change, जहां पर हमने example दी थी man, human beings की, yeah, we can simply call as the mammals. Second one, that is called as a stenothermal. Stenothermal में हमने क्या देखा, where the organisms they tolerate narrow range of temperatures. जहां पर हमने बात की polar bear की. Then we have got one more. That is called as the mesothermal organisms. Mesothermal organisms की अगर हम बात करेंगे, these organisms they can tolerate, जिनको हम कहां पर देखे, they can tolerate very high, जिसको हम बोलते हैं hot temperature and very high low temperature. वेरी लो टेम्परेचर। फोर्थ हमारे पास है, दोज आर कॉल्ड एज द माइक्रोथर्मल ऑर्गेनिज्म। दीज आर दोज ऑर्गेनिज्म विच कैन टॉलरेट इजली या विच कैन सर्वाइव इन द व्हाट वी कॉल्ड एज द वार्म समर सीजन, इसको हम बोलते हैं मॉडरेट, एंड कोल्ड विंटर सीजन। Then we have got one more in this thermal tolerance, that is called as the macrothermal or megathermal organisms. Megathermal organisms are those organisms, those animals which thrive in the extremes of the very high extremes of the temperature, extremes of the temperature. This was one जो हमने इफेक्ट देखा। नाउ आफ्टर दैट दिस नंबर फिफ्थ जो हमारे पास आता है, दैट इज थर्मल रेगुलेशन, दैट इज थर्मल, दिस नंबर फिफ्थ थर्मल रेगुलेशन। In order to tide over the very high or very extremes, very high or very low temperatures,
living organisms, they show various thermal regulation, they show various by which activities mein paayi jaati ya by various means by which they can thrive in those very high and very low temperatures ya extremes of the temperature, they tide over, rather they overcome those. First one, encystment. Encystment mein hum kya dekhte hain ki organism jo hote hain, what we will see during the unfavorable conditions, हम क्या देखते हैं, a cyst, a very thick covering is found outside their body and that very thick covering is called as the cyst. And when the favorable conditions comes, this cyst जो होता है it ruptures and जो organism जो होता है and it carry on its what we call as the life. And it is mainly found in the Eulina. It is mainly found in the amoeba. अगर हम example देंगे. Second one, periodic activity. अगर हम बात कर लेंगे in deserts, sorry, what we will see in case of those, what we will call as this snakes की अगर हम बात कर लेंगे, snakes की अगर हम बात करेंगे तो cold blooded organisms and what we will see जब हम देखते हैं कि they bask in the sun, जब the daytime they bask in the sun in order to get the sun's heat, ताकि वो अपने आप को गर्म कर सके, किससे, sun's heat से. Number third, अगर हम देखेंगे thermal migration में हम क्या देखते हैं कि एनिमल जो होते हैं दे माइग्रेट एंड दैट माइग्रेशन इट विल बी ऑफ शॉर्ट जर्नी और इट विल बी ऑफ लॉन्ग जर्नी. शॉर्ट जर्नी में अगर हम बात कर लेंगे, वी हैव गॉट द डेजर्ट एनिमल्स. डेजर्ट एनिमल्स में हम क्या देखते हैं कि एनिमल जो होते हैं इन डेजर्ट्स ड्यूरिंग डे इट इज वेरी मच हॉट इन द डेजर्ट्स. देन व्हाट वी विल सी ड्यूरिंग डे दे मेनली रिमेन्स इन द बरूज. व्हेन द नाइट कम दे बिकम समवट नॉक्टुरल, वो नॉक्टुरल बन जाते हैं. व्हेन द नाइट कम, नाइट में हम क्या देखते हैं, जो टेम्परेचर वो ड्रॉप हो जाता है, इट बिकम समवट प्लीजेंट एंड दीज एनिमल्स हम देखते हैं दे बिकम समवट एक्टिव, दे माइग्रेट. इन द लॉन्ग जर्नी में हम क्या देखते हैं कि एनिमल जो होते हैं दे माइग्रेट इन ऑर्डर टू ओवरकम, इन ऑर्डर टू टाइड ओवर द व्हाट वी कॉल एक्सट्रीम्स ऑफ द एक्सट्रीम क्लाइमेटिक कंडीशन. द एनिमल्स या बर्ड्स हम कहेंगे, अगर हम मैमल्स की बात कर लेंगे, अगर हम फिशेस की बात कर लेंगे, दे माइग्रेट फ्रॉम वन रीजन टू द अदर रीजन. फॉर एग्जांपल अगर हम बर्ड्स की बात कर लेंगे, वी हैव गॉट द साइबेरियन क्रेन. ये वहां से साइबेरिया से भाग आता है क्योंकि वहां पर सर्दियों में बहुत ठंडा होती है एंड देन ये उन इलाकों में आता है जहां पर हम देखते हैं कि जो क्लाइमेटिक कंडीशन जो होते हैं दे आर समवट प्लीजेंट फॉर दिस बर्ड, द साइबेरियन क्रेन टू सर्वाइव. या अगर हम व्हाट विल सो इन द मैमल्स, मैमल्स में हम क्या देखते हैं कि दे आल्सो माइग्रेट. फॉर एग्जांपल वी हैव द रेंडर, इट इज मेनली फाउंड इन द पोलर एरिया. लेकिन जो पोलर एरियाज में हम क्या देखते हैं कि दैट पोलर रीजन दे वहां पर हम देखते हैं कि बहुत बर्फबारी रहती है. इट रिमेन्स कवर्डेड बाय द स्नो, या स्नोफॉल जो होती है लगभग 8-9 महीने कंटिन्यू होती है. लेकिन फिर जो बाकी 2-3 महीने होते हैं दिस रेंड ड्यूरिंग दोज हार्श विंटर कंडीशन, ये थोड़ा बहुत सॉफ्ट की ओर आता है एंड देन इट सर्वाइव्स देयर. या अगर हम फिशेस की बात करेंगे, एक्वेटिक लाइफ में हम भी देखें, फॉर वी हैव गॉट द सैल्मन. सैल्मन भी माइग्रेशन कर लेती है इन ऑर्डर टू ओवरकम दोज व्हाट वी कॉल द हार्श कंडीशंस. एक हम क्या देखते हैं कि इसमें हम एक और ये भी देखते हैं दैट इज कॉल्ड व्हाट वी विल सी इन सच एनिमल्स की उनकी जो बॉडी शेप जो होती है इट ऑल्सो चेंज विद द चेंज इन द टेम्परेचर. जो बॉडी की जो शेप है इसमें कुछ तब्दीली आती है. फॉर एग्जाम्पल इट इज मैनली फाउंड इन द व्हाट विल वी कॉल एज द एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म. वहां पर हम क्या देखते हैं, हमारे पास एक है दैट इज कॉल्ड एज दिस व्हाट डू वी मीन बाय द डेफनिया.
डिस्पनिया में क्या होता है कि बॉडी की जो शेप, जो बॉडी शेप है, जो बॉडी लेंथ है, इट इंक्रीजेस, या उसमें शेप में हम देखते हैं कि उसमें तब्दीली आती है, उसमें फ्लक्चुएशन आते हैं विद द इंक्रीज इन द टेम्परेचर। फॉर डिस्पनिया में क्या हो जाता है कि उसमें ये होता है कि जो उसका द हेलमेट ऑन द हेड, हेलमेट ऑन द हेड, इट इंक्रीजेस इन साइज विद what we'll see with the increase in the temperature. एक और हम देखते हैं, what is the effect of this temperature on the animals? Homeostasis. Homeostasis rather. What we will see, birds, mammals, जो हम कहते हैं, व्हाट वी विल सी, दे आर द वार्म ब्लडेड एनिमल्स, दे आर कॉल्ड एज द होमोथर्मल, दे आर कॉल्ड एज द पॉइकिलोथर्मल, they are called as the endothermal organisms. What we will see, they have the constant body temperature. And this constant body, which is homeostasis, of how it is achieved in those animals, what we will see, that during summer, what we will see, jo there occurs the evaporation from the body surface, which maintains the जो बॉडी का जो टेम्परेचर होता है उसको वो कांस्टेंट रखने में मदद कर लेता है। या अगर हम विंटर की बात कर लेंगे, विंटर में हम क्या देखते हैं कि दोज एनिमल्स दे हैव गॉट द इंसुलेटिंग एक्शन ऑफ द फर, इंसुलेटिंग एक्शन ऑफ द फर, इंसुलेटिंग एक्शन ऑफ द हेयर्स, इंसुलेटिंग एक्शन ऑफ द फेदर्स, जिससे हम क्या देखते हैं कि उनमें जो सर्दियों के मौसम में जो बहुत ठंड होती है, दे रिमेन समवट, उनमें जो सर्दी का असर जो होता है वो उतना ज्यादा नहीं रहता है। ऑल्सो वी विल सी इन दम, व्हाट वी विल सी इन दोज एनिमल ज्यूरिंग सीवियर विंटर, अगर हम बात करें विंटर की बात हम और ये कर लेंगे, जो मैमल जो होते हैं, मैमल्स, मैमल्स में हम क्या देखते हैं, देश्वर थरथराहट उसमें होती है ज्यूरिंग दिस शिवरिंग, ज्यूरिंग दिस कोल्ड टेम्परेचर, उसमें क्या हो जाता है कि हीट इज प्रोड्यूस्ड, शिवरिंग से हम क्या देखते हैं कि हीट इज प्रोड्यूस्ड, एंड इट इज दिस हीट विच हेल्प्स, जिससे हम क्या क्या देखते हैं कि जो बॉडी टेम्परेचर जो होता है वो कॉन्स्टेंट रहता है। एक और इफेक्ट हम पढ़ लेंगे इनमें, एक और इफेक्ट हम वेरिएशन, दैट इज द चेंज। वेरिएशन में हम क्या देखते हैं कि वेरिएशन में हम ये देखते हैं कि इट हैज बीन एक्सपेरिमेंटली प्रूव्ड दैट व्हाट वी विल सी, जो क्रॉसिंग ओवर होती है इन केस ऑफ क्रॉसिंग ओवर इन केस ऑफ व्हाट वी कॉल ए डॉर्सोफिला, सॉरी, इन केस ऑफ डॉर्सोफिला मेलन फिला ऑफ फ्रूट फ्लाई में हम क्या देखते हैं कि डॉर्सोफिला विद द इंक्रीज इन द टेम्परेचर, जो क्रॉसिंग ओवर हम देखते हैं, इट गेट्स एनहांस्ड। सेक्स रेशियो में भी फर्क पड़ता है, सेक्स रेशो में फर्क पर, फॉर एग्जाम्पल इन केस ऑफ द रेट फ्लाई फ्ली, ये देखा गया है कि जो नंबर ऑफ फीमेल इट इंक्रीज, ये इंक्रीज हो जाता है विद एन इंक्रीज इन द टेम्परेचर ऑफ, जितना हम टेम्परेचर जो होगा वो इंक्रीज हो जाता है, लेकिन जो टेम्परेचर जो होता है इट मस्ट रीच अप टू 20 to 25 डिग्री सेंटीग्रेड, इससे अगर ज्यादा देंगे दैन देयर आर द व्हाट वी कॉल एज एबनॉर्मल इफेक्ट्स। रेट फ्ली में हम क्या देखते हैं कि नंबर ऑफ फीमेल जो होते
वो इंक्रीज हो जाता है विद द टेम्परेचर ऑफ 20 to 25 degrees centigrade। और इन कुछ में हम ये भी देखते हैं कि जो नंबर ऑफ मेल जो होता है वो इंक्रीज हो जाता है। दीज आर सम ऑफ द इफेक्ट्स ऑफ द टेम्परेचर ऑन एनिमल्स। नाउ व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ दिस टेम्परेचर ऑन एनिमल्स, सॉरी ऑन प्लांट्स। ऑन प्लांट्स, दीज प्लांट्स दे आर ऑल्सो इफेक्टेड बाई द टेम्परेचर चेंज इन टेम्परेचर। वट आर द वेरियस इफेक्ट जो हम देख पा लेंगे। फर्स्ट वन दैट इज द ट्रांसपायरेशन। ट्रांसपायरेशन में हम क्या देखते हैं कि जो रेट ऑफ ट्रांसपायरेशन होती है इट गेट्स इंक्रीज्ड विद द इंक्रीज इन द टेम्परेचर। लेकिन अगर टेम्परेचर बहुत ज्यादा होगा, ज्यादा एनहांस हो गया एंड द प्लांट इज एन जो एक्सपोजर होगा इसका, प्रोलॉन्ग एक्सपोजर होगा ऑफ द वेरी हॉट टेम्परेचर और द एक्सट्रीम टेम्परेचर, एक्सट्रीम हॉट टेम्परेचर, वट उसका हम देखते हैं कि इट लीड्स टू दिस सिट्रस। सेकंड वन जो हम देखते हैं कि मेटाबॉलिक एक्टिविटी या मेटाबॉलिज्म। मेटाबॉलिज्म व्हाट वी विल सी, जो वेरियस बायोकेमिकल रिएक्शन जो होते हैं दे आर मेनली टेम्परेचर डिपेंडेंट। टेम्परेचर डिपेंडेंट, गुड, टेम्परेचर डिपेंडेंट। व्हाट डू मीन टेम्परेचर डिपेंडेंट, क्या है कि these various metabolic activities or various biochemical reactions they take place, wo wali reaction where we will see jo enzyme with the help of enzymes. ab jo enzyme activity hoti hai un biochemical reaction which takes place with the help of the enzymes, wahan par hum dekhte hain jo enzyme activity hoti hai it enhances, it increases with the increase in the temperature. So we can say such metabolic activities, जहां पर हम देखते हैं कि जो जितना टेम्परेचर एनहांस होगा, जितना टेम्परेचर इंक्रीज होगा, खासकर वो बायोकेमिकल रिएक्शन मेजोरिटी जो हम देखेंगे विच आर एंजाइम, जहां पर हम देखते हैं कि विच टेक्स प्लेस विद द हेल्प ऑफ द एंजाइम। अब जो एंजाइम एक्टिविटी होती है इट मेनली जो होता है इट एनहांस, इसका रेट जो होता है एक्टिविटी का इट इंक्रीज विद द इंक्रीज इन द टेम्परेचर। थर्ड वर्नलाइजेशन, कुछ प्लांटों में हम देखते हैं सीड फॉर्मेशन और फ्लावरिंग के लिए हम क्या देखते हैं, फ्लावरिंग के लिए हम क्या, कुछ प्लांटों में हम क्या देखते हैं कि फॉर सीड फॉर्मेशन और फॉर फ्लावरिंग कोल्ड टेम्परेचर, जो ट्रीटमेंट होता है कोल्ड टेम्परेचर, दैट इज नेसेसरी। सो सच प्लांट हम क्या देखते हैं, दे में ऑन उनमें जब सीड फॉर्मिंग तभी होगी, उनमें फ्लावर फॉर्मेशन तभी होगी व्हेन दे आर ट्रीटेड विद द कोल्ड टेम्परेचर एंड दैट प्रोसेस इज कॉल्ड एज, उस प्रोसेस को हम बोलते हैं वर्नलाइजेशन। फोर्थ थर्मल एक्टिव प्लांट हम देखते, थर्मल पीरियडिज्म रहता है कि कुछ हम ये भी देखते हैं कि प्लांट जो होते हैं, कुछ प्लांट्स हमारे पास ऐसे भी हैं दे गो ऑन फ्लावरिंग, वहां पर हम देखते हैं कि दे फ्लावर ऑन द वेरी हाई टेम्परेचर की जो ऑप्टिमम टेम्परेचर उनके लिए होता है एंड दैट इज कॉल्ड एज द थर्मल पीरियडिज्म या एक्टिव ट्रांसपोर्ट, मिनरल ट्रांसपोर्ट रादर, मिनरल ट्रांसपोर्ट। मिनरल्स आर ट्रांसपोर्टेड फ्रॉम द सॉइल बाय मींस ऑफ दिस अलोंग विद द वाटर बाय मींस ऑफ दिस जाइलम सेल्स। लेकिन इन मिनरल्स को ट्रांसपोर्ट करने के लिए एनर्जी की जरूरत होती है एंड दैट एनर्जी इज सप्लाइड बाय द टेम्परेचर। नाउ so we can say this mineral transport it is temperature dependent. अब हम क्या देखते हैं कि सर्दियों में हमारे पास क्या होता है कि that these minerals जो होते हैं within the soil, वहां पर हमको पहले उसको बहुत ठंड होती है so we need more energy, हमको वहां पर ज्यादा energy की जरूरत भी पड़ती है so that
देन दिस मिनरल जो होते हैं दे कैन बी ट्रांसपोर्ट, उनको हम ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। एंड दिस मिनरल ट्रांसपोर्ट जो हम देखते हैं इसको हम अलग हमारे पास जो यूनिट है उसमें पढ़ लेंगे। सो यहाँ पर जो एनर्जी हमारे को जरूरत होती है फॉर द ट्रांसपोर्ट ऑफ मिनरल्स जो होता है दैट इज गिवन बाय दिस दैट इज अचीव्ड बाय द इंक्रीज इन द टेम्परेचर। लेकिन सर्दियों में हम क्या देखते हैं कि जो टेम्परेचर जो होता है दैट इज वेरी मच लेस, टेम्परेचर बहुत कम होता है। एंड सो वी नीड द मोर एनर्जी, ज्यादा एनर्जी होते इन ऑर्डर टू ट्रांसपोर्ट दीज दोज मिनरल्स। अब हमारे पास अगर हम नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में जाएंगे, इफ वी गो टू द नॉर्दर्न हेमिस्फेयर, दिस इज द इक्वेटर, दिस इज द व्हाट वी कॉल एज दिस परपेंडिकुलर टू द इक्वेटर। सो वी विल सी वी हैव गॉट 90 लैटिट्यूड्स फ्रॉम दिस अप टू दिस 90 लैटिट्यूड्स। सो दिस नॉर्दर्न हेमिस्फेयर इट हैव वी हैव गॉट सम लैटिट्यूडनल जोन जो है दे आर टेम्परेचर डिपेंडेंट। हमारे पास एक जोन ऐसा आता है विच इज कवर्डेड बाय दिस स्नो, फिर एक जोन हमारे पास है दैट इज कॉल्ड एज द टुंड्रा, फिर हमारे पास एक और जोन है दैट इज द कॉनिफेरस, फिर हमारे पास है डेसिडुअस फॉरेस्ट, फिर हमारे पास एक और जोन आता है वायर वो द डेजर्ट्स एंड ग्रासलैंड, देन वी हैव गॉट दिस जोन विच इज कॉल्ड एज द ट्रॉपिकल रीजन। सो व्हाट वी विल सी जो हमारे पास मुख्तलिफ अकसाम के जो हमारे पास प्लांटेशन है लैटिट्यूडनल जोन जो यहां पर आता है दैट इज कॉल्ड एज द That remains covered with the snow. इसके बाद हमारे पास एक और आता है that is called as the tundra. जहां पर हम देखते हैं जो vegetation होती है they are mainly found during the short summers which are mainly in the form at the mosses or lichens. Then we have got below अगर हम और जाएंगे we have got one more that is called as the coniferous forests. कॉनिफेरस फॉर जहां पर होते हैं वेयर वी विल सी जो उनकी शेप होती है दैट इज समवट कॉनिकल इन शेप, सो दैट जो स्नो होता है वो इन पर जम न जाएगा। देन वी हैव गॉट वन मोर विच इज कॉल्ड एज द डिसिड्यूस फॉरेस्ट। डिसिड्यूस फॉरेस्ट आर दोज फॉरेस्ट विच शेड देयर लीव्स, जो जिनसे हम देखते हैं कि पत्ते जो वो छट जाते हैं एट एनी टाइम ड्यूरिंग फॉर 3 or 6 weeks जो हम देखते हैं वो छट जाते हैं। देन वी हैव गॉट वन मोर रीजन विच इज कॉल्ड एज द डेजर्ट्स एंड ग्रासलैंड्स, फिर हमारे पास एक और आता है विच इज कॉल्ड एज द ट्रॉपिकल फॉरेस्ट या ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट या मूनसून फॉरेस्ट। On the basis of this latitude, जो हमने vegetation देखी कि we will see different types of the vegetation. Now we have got the vegetation, it is mean कि we will find different types of the animals also in these forests. उसका भी वहां पर इफेक्ट पड़ जाता है। Now अगर हम देखते हैं altitudinal zones, अगर हम हिमालयन रीजन की बात करेंगे altitudinal zones हमारे पास जो आता है we have got 4 different altitudinal zones जहां पर हम क्या देख different types of the vegetations हम देख सकते हैं। First one जो अगर हम यहां से जाएंगे this is the tropical forests, फिर जब हम और ऊपर चले जाएंगे we have got the subtropical forests, these are the altitudinal zones height subtropical forests, then we have got one more this is called as the alpine forests, then we have got this what we call as the this tundra
tundra forests. These are the altitudinal zones. Altitudinal zones, where we will see as we move above the earth's surface, we will find different types of the vegetation in the Himalayan region. We will find different types of vegetation in the Himalayan region. Now these are the altitudinal zones which are found in the Himalayan region. When we move, we have got at the base in the mainly in the Himalayan region. These are the tropical. Then we have got subtropical. Oh, okay, beta. We have got temperate forests. Then we have got the last one, which is called as the tundra forests. This was all about this. How is the effect of the temperature on the, what we will see, what is the effect of the temperature on the activities of the plants and the animals. So that is all for today. Rest. Okay, God bless you. We will meet again. Thanks.